संदिग्ध विधायक पर बड़ा आरोप लगा हुआ है अभी। देखिए, जो भी आरोप लगाया गया है ये निराधार है। मैं जानता हूँ, व्यक्तिगत रूप से भी मैं जानता हूँ, माननीय विधायक बहुत ही अच्छे व्यक्ति हैं। वो हमेशा गरीब के हित में चलते हैं और गरीब के हित में काम भी करते हैं। ये हम क्या आप देखते होंगे, उन्होंने हर संडे के दिन उनका जनता दरबार भी लगता है। बहुत सारे गरीबों को वो सहयोग करते हैं, मदद करते हैं। लेकिन पता नहीं कुछ बीजेपी के लोगों की क्या मंशा है कि कहीं भी विपक्ष के विधायक यानी हमारे दल को बदनाम करने की एक साजिश रखी जा रही है और हमारे विधायक को बदनाम करने की साजिश की जा रही है। ऐसा कुछ नहीं है। अगर ये घटना होता तो मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है कि कोई भी बीजेपी का सभा होता है या कोई भी बीजेपी का कार्यक्रम होता है, उसी में बच्ची क्यों जाती है। अगर बच्ची के साथ अगर कोई मामला था, अगर बच्ची के साथ कुछ हुआ था, तो बच्ची को तो जा करके पहले भी 164 का बयान हुआ था, उसमें तो माननीय विधायक जी का नाम नहीं ली थी। लेकिन आज रिसेंटली एक डेढ़ माह के बाद बच्ची कह रही है कि हमारे साथ इस तरह की घटना हुई। देखिए, जो भी हुआ है या जो भी इस धंधा में बच्ची को जिस व्यक्ति ने ले गया, वो बहुत ही निंदनीय और बहुत दुख की बात है। वो किसी की घर की इज्जत है। लेकिन जो आरोप माननीय विधायक संदेश पे लगाया जा रहा है, ये बिल्कुल निराधार है, बेबुनियाद है और हमारे पार्टी को बदनाम करने का एक बहुत बड़ा षड्यंत्र रचा जा रहा है। हमारे दल को बदनाम करने का एक षड्यंत्र रचा जा रहा है। बाकी ऐसा कोई मामला नहीं है।